ये जी हमारे पास एक सियालकोट की मेड हुई हुई गन है जो हमने अभी परचेज़ की है। .22 कैलिबर की है और प्रेशर इसका अच्छा है, लोकल मेड है। मैंने अभी चेक की है, इसका बड़ा अच्छा प्रेशर भी है और चाइनीज़ एयर गन की तरह इसका जो मैकेनिज़्म है वो है। और ये लिखा हुआ तो इसके ऊपर यही है, अगर आप देख सकें तो ये मेड इन चाइना है, लेकिन ये सियालकोट की बनी हुई है और प्रेशर के हिसाब से भी अच्छी है। और इसकी एसेसरीज़ जो हैं रिपेयरेबल गन है और एसेसरीज़ भी इसकी सस्ती और आसान मिल जाती हैं। तो नॉर्मल हंटिंग के लिए ये बड़ी ज़बरदस्त गन है। अगर कोई भाई ख़रीदना चाहें तो ये सियालकोट में और जीराबाद इस एरिए में अवेलेबल है, कहीं से भी आप इसको बाय कर सकते हैं। तो ये 4 से 5 हज़ार रुपये में अवेलेबल है।